हेलो गाइस, अक्सर आपने देखा होगा कि सर्दियों के टाइम में जुकाम, खांसी, एलर्जी वगैरह होता रहता है पेशेंट को। तो आज हम बात करने वाले हैं मोटेर ऐसी टैबलेट के बारे में जिसका सॉल्ट होता है मोटल्यूकास लियोसिट्रिजिन होता है। ठीक है। जो मोटल्यूकास का जो वर्क होता है यह एलर्जी के केमिकल को ब्लॉक कर देता है, जबकि लियोसिट्रिजिन का जो वर्क होता है यह स्नीजिंग प्लस इचिंग वगैरह को कंट्रोल कर देता है। ठीक है। इसका जो डोज होता है यह रात में बेस्ट टैबलेट मानी जाती है, एक टैबलेट, बट आपको बहुत ज़्यादा ज़रूरत है तो दिन में आप 2 टैबलेट ले सकते हैं। ठीक है। साइड इफ़ेक्ट की बात करें तो यह नींद आना प्लस ड्राई माउथ वगैरह होता है। ठीक है। बट याद रखिए, कोई भी मेडिसिन लेने से पहले डॉक्टर की सलाह जरूर लें। थैंक यू सो मच।